welcome back to my channel. If you are new to this channel, hi, hello, my name is Prachi and you're watching Connect with Prachi. So आज मैं बनाने वाली हूँ रेड वेजी पास्ता। ये बहुत ही इजी एंड क्विक रेसिपी है, बस ये 20 मिनट्स में बन जाता है. सो बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. सो लेट्स गेट इनटू द वीडियो. चलो मैं आपको बताती हूँ कि रेड वेजी पास्ता बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए. कैप्सिकम, स्वीट कॉर्न, चॉप्ड गार्लिक, ब्रोकली, अनियन, मशरूम, बेबी कॉर्न. कितना क्यूट है ना ये. चीज़ क्यूब, बटर. यहाँ पर मैंने पास्ता को बॉईल कर लिया है. यहाँ पर मैंने लिया है शेजवान सॉस, टमाटो केचप, पिज़्ज़ा पास्ता सॉस मिक्स करके एक बाउल में रख लिया है. अभी से स्टार्ट करते हैं. सो मैंने यहाँ पर रख लिया है पैन, हीट करके रख लिया है. यहाँ पर मैंने ऑयल डाला है. अब मैं थोड़ा सा बटर डालूँगी. तो चलो अब बटर को मेल्ट होने देते हैं. तो अच्छी तरीके से मेल्ट होने दो. देख सकते हैं आप कितनी जल्दी मेल्ट हो गया है. तो अब हम डालेंगे यहाँ पर ऑनियन. ऑनियन डाल लिया है हमने. तो अब हम गार्लिक भी डाल लेंगे इसमें. ओके, तो हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे. देख सकते हो कैसे उड़ रहा है ये गुस्से से. सो गाइज, गार्लिक एंड ऑनियन थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है. सो अब हम इसमें डालेंगे ब्रोकली, बेबी कॉर्न एंड मशरूम. सो पहले हम डालेंगे ब्रोकली, देन फिर छोटू सा बेबी कॉर्न, फिर हम डालेंगे मशरूम. मैंने मशरूम थोड़ा ज़्यादा लिया है क्योंकि मुझे मशरूम बहुत पसंद है. जस्ट लाइक मशरूम मच. ओके, हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे. आप देख सकते हो कैसे अच्छे तरीके से वेजीज दिख रहे हैं. वाओ, लुकिंग सो गुड. सो गाइज, मैंने इसको 5 मिनट्स के लिए कुक किया है अच्छी तरीके से. ओके, सो मैं इसमें डालूँगी अभी स्वीट कॉर्न. तो मैं अच्छी तरीके से इसको मिक्स करके बाद में स्वीट कॉर्न डालूँगी. ओके, सो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ स्वीट कॉर्न. ये बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है. अब हमेशा याद रखना, पहले ये सब इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद आप स्वीट कॉर्न डालना. ओके, और इसको मिक्स करेंगे 1-2 मिनट के लिए. सो गाइज, ये सारे वेजीज कुक हो चुके हैं एंड मैं लास्ट में कैप्सिकम डालूँगी क्योंकि कैप्सिकम को ज़्यादा कुक होने नहीं देना है. ओके, कैप्सिकम अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे. अच्छे लग रहे हैं ना, ग्रीन ग्रीन, येलो येलो. पता नहीं मशरूम का क्या कलर है. सो गाइज, मैंने इसमें चिली पाउडर एंड सॉल्ट भी डाला है क्योंकि मुझे ज़्यादा स्पाइसी पसंद है. अगर आपको नहीं पसंद है सो यू कैन स्किप. सो गाइज, अब हम पास्ता डालेंगे. हम इसको स्टर करेंगे अच्छी तरीके से. पास्ता इन सारे वेजिस में मिल रहा है, आप देख सकते हो. लग रहा है ना टेस्टी पास्ता. सो गाइस, यहाँ पे मैंने जो 3 सॉसेस मिक्स किए थे, अब मैं इसको पास्ता में डाल दूँगी.
पास्ता में डाल देंगी। गाइस मैं ना ऑरिगेनो आपको बताना भूल गई थी, तो इसलिए मैं ऑरिगेनो डाल रही हूँ उसमें, मिक्स्ड हर्ब्स के ऑरिगेनो। तो हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। कितना टेस्टी लग रहा है ना गाइस, आपको मन नहीं कर रहा कि खाने का? सो गाइज मैं यहाँ पर डाल रही हूँ चीज़। इसको मिक्स करेंगे। मुझे थोड़ा ज़्यादा रिच टेस्ट पसंद है, सो मैंने इसलिए थोड़ा 1 स्पून ऑफ मिल्क पाउडर डाला है। अगर आपको पसंद नहीं है सो यू कैन स्किप इट। गाइस आप देख सकते हो हमारा पास्ता रेडी हो गया है। वाओ, इट लुक्स सो डिलीशियस। तो चलो हम इसे खाते हैं। सो गाइस इट्स टेस्टिंग टाइम, लेट्स टेस्ट इट। वाओ, चीज़ कितना अच्छी तरीके से दिख रहा है गाइस। बहुत गर्म है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। इसमें मैंने चीज़ डाला, मशरूम डाला, कैप्सिकम डाला, उसका क्रंचीनेस मुझे आ रहा है। एंड मैंने इसमें मिल्क पाउडर भी डाला था ना, उसका टेस्ट डिलीशियसली आ रहा है। ऐसे अमेजिंग रेसिपीज़ के लिए मेरा चैनल देखना, कनेक्ट विद प्राची। सो मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। टेक केयर एंड बाय बाय।